नमस्कार दोस्तों, मेरे सेकंड वीडियो में आप सबका स्वागत। आज मैं आपको बताऊंगा बदलते मौसम का आप पे असर। जैसे ही ठंडी से गर्मी की तरफ बढ़ रहा है, मौसम चेंज हो रहा है, तो आप देखेंगे कि आपको जो है सर्दी, मतलब छींक आना, नाक भारी हो जाना, पानी नाक से टपकना, ये सब चीज़ें काफ़ी कॉमन होता है डस्ट के वजह से। इसको लोग एलर्जिक राइनाइटिस भी कहते हैं। अभी इससे छुटकारा जो है, आप मैं अगर बताऊं कि सिर्फ 20 सेकंड में आप इससे छुटकारा पा सकते हो, तो कैसे लगेगा? है ना जादू? ये असर है एक्यूप्रेशर का। आपको करना क्या है? जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि आपके 3 पॉइंट्स आपको रोज करने, 1 2 3। अगर आप 3 पॉइंट रेगुलर करते हो तो आपको ये राइनाइटिस होगी ही नहीं, पहली बात तो। और सपोज आप नहीं करते हो तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको क्या करना है, पिनल ग्लैंड पे अपना हाथ रखना है, अंगूठा, दूसरा हाथ सिर के पीछे सपोर्ट देना है और प्रेशर अप्लाई करके 20 टाइम्स क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाना है। 1 सर्कल इज इक्वल टू 1 पॉइंट। सो 20 टाइम्स ये पॉइंट करने हैं। ठीक है, ये आप कर लीजिए। आप देखेंगे कि आपका नाक हल्का हो गया, आप सांस प्रॉपरली ले रहे हैं, नाक खुल गया। इससे अच्छी चीज़ कुछ हो नहीं सकती उस टाइम पे। दूसरा ज़रूरी चीज़ जो आपको मैं बताना चाहता हूं कि एक्यूप्रेशर करने से पहले या कोई भी इस तरह का थेरेपी लेने से पहले सबसे ज़रूरी है आपका नाभि सही है या नहीं, यानी कि अलाइंड है या नहीं, वो देखना। नाभि अलाइनमेंट कैसे देखे जाए? एक नेचुरली, अभी मुझे पता है तो मेरे लिए बहुत ही आसान है। आप लोगों में से जिनको पता है उनके लिए बहुत आसान है, पर जिनको पता नहीं, स्पेशली उनके लिए बताऊंगा। ये बहुत ही आसान चीज़ है, आप खुद ही इसको सेट कर सकते हैं बिना किसी एक्सपर्ट के पास गए। क्योंकि ये जो वीडियोस हैं जो मैं बना रहा हूँ, इस हिसाब से बना रहा हूँ कि आप मेरे क्रम से अगर सारे फर्स्ट से लेके आगे सारे वीडियोस देखेंगे तो आप एक खुद ही अपने घर के डॉक्टर बन जाओ, थेरापिस्ट बन जाओ। मैं उस हिसाब से समझा रहा हूँ। अब ये पेचोटी या नाभि का मैंने जिक्र इसलिए किया कि अगर कोई भी इंसान एक्यूप्रेशर थेरेपी अगर करता है या कोई भी थेरेपी करता है, अगर नाभि यानी कि पेचोटी अगर जगह पे नहीं है, अलाइन नहीं है, तो उसको कोई थेरेपी काम नहीं आएगा। तो सबसे इम्पोर्टेंट है अपने पेचोटी को जगह जगह पे रखना। हो सकता है आपके मम्मी पापा को ये चीज़ मालूम होगा या आपके ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर को डेफिनेटली मालूम होगा। गांव में इसको बहुत ही महत्व है। तो आपको करना क्या है, आप कहीं पे भी टेका लेके बैठ जाइए, टेक के बैठ जाइए, पैर सामने ऊपर की तरफ रखिए और अंगूठे को ज्वाइन कर दीजिए। दोनों पैर के अंगूठे को ज्वाइन करिए। आप देखेंगे कि हो सकता है आपका पैर जो है, अंगूठा एक ऊंचा है एक नीचा है, ऐसे हो सकता है। तो उसमें घबराने की कोई बात नहीं। ये बस इतना है कि पैरों का अंगूठा का ऊंचा नीचा होना, इसका मतलब ये नहीं होता है कि आपके पैर छोटे बड़े हैं। इसका मतलब ये है कि आपका जो नाभि है यानी कि पेचोटी है वो अलाइंड नहीं है या जगह पर नहीं है। तो इससे कोई टेंशन की बात नहीं है और ये आप दो मिनट में आप खुद ये ठीक कर लोगे, या प्रिसाइजली 60 सेकेंड्स यानी 1 मिनट में। आप इसको ना एडजस्ट करेंगे ना कुछ नहीं, उसी दिशा में बैठे रहें। और करें क्या, एक हाथ सीधा थम्स अप बना के, ये दिख रहा है आपको, यहाँ पे आपको एल्बो लाइन दिखेगा जहाँ से हम मुड़ते हैं, राइट? उस जगह पे आपको ये हाथ ऐसे लेके इधर प्लेस कर देना है, रख देना है और इसको 1 2 ऐसे 25 बार करने हैं। और ये जब इस हाथ पे जब मैं मोड़ूं तो थोड़ा प्रेशर आए, ऐसे 25 बार मैं करूँगा। इस हाथ का 25 बार करने के बाद मैं इस हाथ से भी सेम क्रिया करूँगा। ठीक है, आई होप आप देख सकते हो। सीधा, एकदम सीधा करके और फिर मारना। ये 25 बार दोनों पैर से जब आप, दोनों हाथ से जब आप करोगे तो आप देखोगे जो आपका जो ये ऐसा था वो बिल्कुल ऐसा होगा। अपने आप एकदम जादू ही है,
एकदम मैजिक है, अपने आप हो जाता है। दोनों पैरों का अंगूठा सेम लेवल में आ जाएगा। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि आपका पेचोटी यानी कि आपका नाभि जो है एकदम सही जगह पर आ गया है। ये करने के बाद आप कोई भी थेरेपी कराएं। अगर ये चीज़ पहले नहीं होती है तो कोई भी थेरेपी जो है, आपका बॉडी जो है प्रॉपरली काम नहीं करता, उसको रिस्पॉन्ड प्रॉपरली नहीं करता है। इसका बहुत ही बड़ा महत्व है, आपकी नाभि का बहुत बड़ा महत्व है। अब ये फ़ायदा किस किस में होता है? ये नाभि अगर जगह पे हो तो आपको नींद अच्छी आती है। मेरे कई सारे पेशेंट्स ने कहे हैं जो 50+ थे, अक्सर वो बोलते हैं कि संजय जी ये जब से पंपिंग, वो अक्सर पंपिंग एक्सरसाइज में इसको कहता हूँ, पंपिंग एक्सरसाइज करने के बाद जो है नींद अच्छी आती है। कई बोलते हैं गैस से छुटकारा मिल गया मुझे, पेट साफ रहता है। कई लोग बोलते हैं कि छाती में दर्द था संजय जी, बस ये करते करते अपने आप ठीक हो गया। और मुझे तो बड़ा मज़ा आता है क्योंकि उन लोग आशीर्वाद बहुत देते हैं। मैं हमेशा ब्लेस्ड समझता हूँ, भगवान ने अच्छा चीज़ दिया है, मुझे इसका नॉलेज दिया है और मैं बड़ा खुश हूँ कि आप सबसे मैं ये बांट रहा हूँ। इससे अच्छी चीज़ दुनिया में कुछ नहीं होती है, समाधान। बड़ा संतुष्टि मिलता है इससे। तो दोस्तों ये 2 इम्पॉर्टेंट चीज़ हैं जो आपके लिए है। आप ये 2 चीज़ रेगुलर करिए लाइफ में, पूरे लाइफ टाइम करिए। इसमें जो है ये नहीं देखना है कि छोटा है या बड़ा है। बच्चे, 2 साल के बच्चे से लेके 80 या 90 साल के बूढ़े तक सब कर सकते हैं। अभी ये कब करना है? जब जी चाहे, जब आपकी मर्जी हो। कितने बार करना है? मिनिमम 1 बार, मैक्सिमम 4 बार, 5 बार, 2 बार, जैसे आपकी इच्छा हो। बस ये ध्यान रखना है कि ये करते करते जो है आपका हाथ ना दुखने लगे, वो आपको खुद ध्यान रखना है। ध्यान से करिए, मज़े में रहिए, स्वस्थ रहिए और दूसरों को भी स्वस्थ बनाइए। ये आइडियाज़ आप दूसरों को भी बता सकते हैं, अपने फ्रेंड्स को बता सकते हैं। देखिए कईयों को फ़ायदा होगा और वो आपको थैंक्स बोलेंगे। मेरे वीडियोस को यूं ही आप लाइक करते रहें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी रिकमेंड करें मेरा वीडियो देखने के लिए। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।